हेलो नमस्कार दोस्तों। आज का इन्वर्टर हमारे पास सुक्यम 850। इसमें दोस्तों फॉल्ट क्या है कि इसमें फ्यूज ब्लोन और आउटपुट का फॉल्ट है। देखते हैं फॉल्ट है क्या, आप वीडियो पर बने रहें। लेकिन दोस्तों ये आउटपुट नहीं दे रहा है। ये तार लगा लिए और ये बैटरी में कनेक्ट कर लिए। ये ऑपरेट हो रहा है हमारा, आउटपुट नहीं है। देखते हैं आपको फॉल्ट के साथ। फॉल्ट है छोटा हाँ, ना तो कोई मॉसफेट, ना कोई इंस्ट्रक्शन, ना कोई रिले, ना ट्रांसफार्मर, हमारा फ्यूज भी ओके है। तो फॉल्ट है दोस्तों कहीं ना कहीं। चेक ये जैक लगते हैं ना तो आउटपुट भी आती है। ये पहले हम ये पिन ये रिप्लेस कर लेते हैं और फिर आपको लगा के दिखाते हैं। फॉल्ट था कम, फॉल्ट तो यही है दोस्तों, ये जैक जल रहे हैं और कोई फॉल्ट नहीं है। लेकिन हम पहले इसकी पिन वगैरह लगा लेते हैं, फिर आपको बताते हैं ओके हो गया कि नहीं हो गया हमारा इन्वर्टर। आपके पास पिन नहीं हो तो नीचे टाके भी लगा सकते हैं। ये दोस्तों हमारा कंप्लीट काम हो गया। ऑन इन्वर्टर, आउटपुट। मैन और चार्जिंग, ये हमारे चार्जिंग है। अब हमारा इन्वर्टर अच्छी तरह से ठीक हो चुका है। दोस्तों आपको वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं आपको अच्छी वीडियो के साथ। धन्यवाद।